दोस्तों टेक्निकल ऑटोटेक में आपका स्वागत है। दोस्तों आज अपने पास टाटा टिगोर है BS6 पेट्रोल, और इसमें कस्टमर का कंप्लेंट है कि गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है, स्टार्टिंग प्रॉब्लम है। तो इस फॉल्ट को अपन ट्रेस करेंगे और क्लियर करेंगे, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहे। इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो एक बार मैं आपको प्रॉब्लम दिखाता हूँ। टाटा टिगोर, तो एक बार मैं गाड़ी को एक बार इग्निशन स्विच को मैं ऑन करता हूँ। ये पुश बटन है, स्मार्ट की वाली है। इसका मैं एक बार एक्सेसरीज इग्निशन ऑन किया, ग्रीन आ गया, इग्निशन ऑन हो गया अपना। अभी क्या है, इसका ये AMT है, तो अपन क्या करेंगे, इसको ब्रेक पेडल को मैं प्रेस करता हूँ, दबाता हूँ और क्रैंकिंग करता हूँ। ब्रेक पेडल मैंने दबाया हुआ है और इसको करेंगे। देखो क्रैंकिंग नहीं हो रही है, इसको सेल्फ स्टार्ट होना चाहिए, लेकिन ये स्टार्ट नहीं हो रही है। वापस आपको देखा दो, ब्रेक मैं दबाया, ब्रेक दबाया, क्रैंकिंग करता हूँ, तो ये कुछ भी रिस्पांस नहीं दे रही है। एक बार वापस करता हूँ, एक ब्रेक पेडल को दबाया मैंने और एक बार चाबी से स्मार्ट की से मैं एक बार उसको टच करता हूँ, तो टक रिले का अंदर आवाज़ आ रहा है, लेकिन यहाँ पे सेल्फ नहीं ले रही है। यही प्रॉब्लम है। इनिशियल स्विच को ऑन ही रखता हूँ, क्योंकि ये सेल्फ ही नहीं ले रही है, तो ये स्टार्ट भी नहीं होएगी। तो इसको अपन स्कैन करते हैं टैप स्कैन के ऊपर। ये इसका टैप स्कैन है, इसको कनेक्ट करते हैं। यहाँ पे कनेक्ट कर दिया मैंने, लैपटॉप के साथ कनेक्ट कर दिया मैंने। अभी जाएंगे, इसमें जाते पहला टाटा डायग्नोस में जाते हैं। टाटा डायग्नोस्टिक, ओपन हो गया। आपको आपका नेट इसके लिए कंपलसरी है, आपका नेट ऑन होना चाहिए। मैंने यहाँ पे वाईफाई ऑलरेडी ऑन रखा है, और यहाँ पे आपको अभी सिलेक्ट करना है। यहाँ पे ये कौन सी मॉडल है, तो ये अपनी यहाँ पे लिखा है टाटा, ये टिगोर है, तो यहाँ पे मैंने टिक किया हुआ है, टिक किया हुआ है यहाँ पे। सेम वैसे ही ये अपनी डोमेस्टिक है, बाद में ये पेट्रोल है, ये BS6 है, और यहाँ पे कौन सी मॉडल है वो भी आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पे मैंने सिलेक्ट किया XZA+, यहाँ पे आया, देखेंगे लिखा है गरुड़ा और प्रॉस, तो इसको मैं नेक्स्ट करता हूँ। और अभी स्कैन नहीं हो रही है, तो अपने को इंजन में स्कैन करना है, क्योंकि ये पर्टिकुलर अभी इंजन को स्कैन करती है, क्योंकि ज़्यादा अपन हर एक मॉड्यूल करेंगे तो थोड़ा लंबा हो जाएगा। तो इसको एक बार मैं EMS को रीड करता हूँ। यहाँ पे बता रहा है EMS, यहाँ पे EMS ऑप्शन आया फर्स्ट वाला, तो इसको मैं स्टार्ट में एक बार इसको सिलेक्ट करता हूँ। तो यहाँ पे आ रहा है कि स्टार्ट कम्युनिकेशन फील्ड बता रहा है, सेल्फ नहीं ले रही है, और साथ में यहाँ पे स्टार्ट कम्युनिकेशन फील्ड ऐसा लिख के आ रहा है। तो इसमें अभी आपको और एक चीज़ समझना है कि इंजन तो स्कैन नहीं कर रहा है, मतलब जो अपना स्कैनर के साथ में ECM कम्युनिकेट नहीं कर रहा है। तो अभी क्या करूँगा, मैं एक दूसरा मॉड्यूल को एक बार स्कैन करके देखूंगा। तो अभी मैं क्या करूँगा, कोई भी मॉड्यूल एक दूसरा सिलेक्ट करूँगा, इससे आपको है ना एक श्योर हो जाते हैं कि प्रॉब्लम कहाँ पे। तो मैं यहाँ पे ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन लेता हूँ, सेकंड वाला, और उसको एक बार स्टार्ट पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे देखेंगे तो उसका जो TCM है, ये इसने उसके अंदर फॉल्ट दे दिया, मतलब TCM कनेक्ट हो रहा है लेकिन ECM कनेक्ट नहीं हो रहा है, इंजन कंट्रोल मॉड्यूल। इसका मतलब होता है कि बाकी के मॉड्यूल सब रीड हो रहे हैं, लेकिन ECM नहीं रीड हो रहा है। इसकी वजह से गाड़ी का सेल भी नहीं लग रहा है, और साथ में ये गाड़ी
स्टार्ट भी नहीं हो रही है, क्योंकि जैसे अभी स्कैन होता है तो ऐसे फॉल्ट कोड यहाँ पे आना चाहिए, जो भी रहेगा इसके अंदर फॉल्ट कोड वो यहाँ पे रेड होना चाहिए। तो TCM का हो रहा है, इट मीन्स आपका इंजन का नहीं हो रहा है। और इसको एक बार मैं बैक करता हूँ, और इंजन क्यों नहीं रीड हो रहा है अपन अंदर चेक करते हैं। तो इसका मैं इग्निशन स्विच को ऑन ही रखा हूँ, और अपन स्टेप बाय स्टेप चेक करते हैं। फर्स्ट मैं फ्यूज देखूंगा, रिले देखूंगा, वायरिंग देखूंगा। तो फर्स्ट अपन इसका है ना, फ्यूज बॉक्स का ये लोकेशन है, और यहाँ पे पीछे लिखा रहता है कि जो कौन सा फ्यूज है इसके अंदर। तो अपन फर्स्ट इसके अंदर इसके EMS के फ्यूज देखेंगे, क्योंकि कैसा है, भले सेल्फ नहीं लग रहा है तो आपको स्टार्टर का फ्यूज देखने से पहले आपको कभी भी स्कैन करने के बाद EMS रीड नहीं कर रहा है तो आपको EMS का फ्यूज पहला चेक करना है। तो यहाँ पे EMS की फ्यूज है, यहाँ पे लिखा है EMS पेट्रोल इंजेक्शन और स्टार्टर। तो अपन ये पहले 4 फ्यूज चेक करते हैं। यहाँ पे 2 EMS लिखा है, और एक थर्ड वाला इंजेक्शन है, और फोर्थ वाला स्टार्टर है। तो टेस्टर मैंने ग्राउंड पे लगाया, और यहाँ पे इसको अपन चेक करते हैं EMS का फ्यूज। तो यहाँ पे लाइट जल नहीं रही है। सेकंड में देखेंगे, सेकंड में भी सेम पोजीशन है। थर्ड में ये इंजेक्शन वाला है, वो भी नहीं है। 4 में भी नहीं है। 5 में देखते हैं, तो ये 5 में जल रहा है। 5 को आपको चेक भी नहीं करना है, आपको पहला तो आगे का जो फ्रंट के 1 2 जो फ्यूज़ है ये आपको देखना है, लेकिन इसके अंदर सप्लाई नहीं आ रहा है। सेकंड चीज़ देखेंगे कि इसका जो EMS रिले रहता है इसके अंदर, जो उसका अपन लोकेशन देखेंगे। तो यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे लिखा है EMS ECU मेन रिले। इसको अपन चेक करेंगे, और इसको ऐसा ही पकड़ना है तो आपको एकदम इजी हो जाता है। यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे ये फर्स्ट वाला है, और सेम यहाँ पे देखेंगे नीचे तो ये फर्स्ट वाला है। तो इसके अंदर भी सप्लाई चेक करते हैं। इग्निशन स्विच को मैंने ऑन ऑलरेडी रखा है। फर्स्ट मैं इसके अंदर एक इग्निशन और एक मेन आ रहा है क्या देखूंगा। आ रहा है इसके अंदर सप्लाई, इधर भी आ रहा है। तो इसके अंदर दो मेन आ रहे हैं, और अभी इसका मैं ग्राउंड चेक करूंगा। तो उसके लिए मैं इसको पॉजिटिव में लगाऊंगा, और इसको ग्राउंड चेक करूंगा। तो ग्राउंड भी आ रहा है, मतलब यहाँ पे सप्लाई आ रहा है। तो अभी थर्ड स्टेप में इसका मैं रिले चेक करूंगा, रिले टेस्टर के ऊपर। या फिर आपको कंफर्म नहीं होता है तो आप भी या को आपको एक बार दिखा भी देता हूँ मैं। तो इसके अंदर अपन ऑलरेडी 30 और 85 में देखा था, और 86 में देखा था। मतलब एक इग्निशन, एक मेन और एक ग्राउंड आ रहा है उसके अंदर। अभी जो फोर्थ वाला है 87 वाला जो आउटपुट निकलता है यहाँ से, तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, इसको इसके अंदर मैं इसको तार लपटता हूँ। तार को ऐसा मैं डालूँगा, और इसको इधर लगाता हूँ। तो इसका 87 में मैंने तार लगा दिया है, और एक वायर बाहर निकाला हुआ है। क्योंकि कैसा है, जैसा भी इग्निशन स्विच ऑन करेंगे तो यहाँ से आउटपुट इसका बाहर निकलना चाहिए। रिले एक्टिवेट हो जाएगा 85 86, तो बाद में यहाँ पे 87 में सप्लाई आना चाहिए पॉजिटिव। तो उसके लिए मैं सेम वही करूँगा, इसको मैं निगेटिव में लगाता हूँ। इग्निशन स्विच ऑन है अपना, लेकिन यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे सप्लाई नहीं आ रहा है 87 में, मतलब रिले का आउटपुट नहीं निकल रहा है। तो अभी मैं क्या करूँगा, उसको और एक टेस्ट करने का तरीका वो भी दिखा देता हूँ आपको मैं कैसा करने का। तो इसके लिए मेरे पास ये रिले टेस्टर है। रिले टेस्टर के ऊपर भी आप इजीली टेस्ट कर सकते हैं। तो इसको मैं यहाँ पे, इसको मैं 5 पिन और 4 पिन है, तो ये अपना ये 4 पिन वाला है। तो मैं क्या करूँगा, इसको मैंने
4 पिन पे सिलेक्ट किया है। यहाँ पे 5 पिन का भी टेस्ट कर सकते हैं, यहाँ पे 4 पिन का। तो 4 पिन पे मैंने सिलेक्ट किया है और साथ में इसको मैं ब्लैक प्रोब इसको ग्राउंड में लगाऊंगा और रेड प्रोब मैं पॉजिटिव में लगाऊंगा। तो इसके पहले मैं रिले लगा देता हूँ। यहाँ पे रिले मैं डालता हूँ और यहाँ पे ग्रीन आएगा, इट मीन्स ये रिले ओके है, टेस्ट होएगा। और रेड आ गया, इट मीन्स ये ख़राब है। इसको मैं लगाया तो यहाँ पे देखेंगे तो ये रेड शो हो रहा है, कलर इसका रेड है, मतलब ये गया हुआ है, रिले फॉल्टी है ये, क्योंकि ये यहाँ पे इसका ग्रीन ग्रीन आना चाहिए लेकिन आ रहा है रेड। तो अभी मैं क्या करूँगा, मेरे पास एक दूसरा गाड़ी है पसट, उसका मैं एक रिले निकालता हूँ और आपको दिखाता हूँ। तो दूसरा मैं ना 4 पिन का रिले लिया हूँ और एक बार वापस इसको अपन चेक करते हैं। तो इसको मैं वापस इधर यहाँ पे लगा देता हूँ और इसको मैं पॉजिटिव में लगाऊंगा। तो यहाँ पे टेस्ट हो रहा है रिले, ये सही है या ख़राब है। कुछ सेकंड चलेगा तो यहाँ पे देखेंगे तो ये भी ग्रीन आ गया, इट मीन्स ये रिले ओके है और ये अपना फॉल्टी रिले है जो गाड़ी का है, वो कार का। तो इसको एक बार मैं यहाँ पे लगाता हूँ और उसके साथ में आपको सेम वैसा भी करके दिखाऊंगा। 87 से अपन देखेंगे कि इसका आउटपुट निकल रहा है क्या, और साथ में जैसे भी इग्निशन स्विच ऑफ करेंगे तो एक 15 सेकंड तक ये ऑन रहेगा और ऑटोमेटिकली ये लाइट है ना 87 का वो कट ऑफ होना चाहिए। तो वो भी दिखा देता हूँ अभी हाथों हाथ। तो मैंने सेम ऐसे ही लगा दिया 87 में तार और उसको यहाँ पे मैं लगाता हूँ, लगाया। और इसमें अपन सप्लाई चेक करेंगे, इसमें सप्लाई आ रहा है क्या। यहाँ पे मैं एक बार लगाता हूँ, यहाँ पे ब्लैक प्रोब मैंने ग्राउंड में लगाया टेस्टर का और यहाँ पे देखेंगे तो सप्लाई आ रहा है इसके अंदर। अभी मैं क्या करूँगा, इसको मैं ऑफ़ करूँगा, आपको मैं दिखाता हूँ। सेम चालू ही रखता हूँ मैं वीडियो, क्योंकि आपको भी समझ में आना जरूरी है। इग्निशन स्विच ऑन है तो अभी मैं क्या करूँगा, इग्निशन स्विच को मैं पुश बटन को मैं बंद करता हूँ, ऑफ करता हूँ। ऑफ किया मैंने, यहाँ पे ऑफ हो गया। लेकिन ये अभी क्या होएगा, कुछ सेकंड ये चालू रहेगा, 15 सेकंड के आसपास ये पे अभी चालू है देखो। लेकिन ये अभी ऑटोमेटिकली कट ऑफ हो जाएगा कुछ सेकंड में। तो ये चालू ही रखा उसको मैं। ये ऑटोमेटिकली कट ऑफ हो गया, मतलब ये रिले भी प्रॉपर काम कर रहा है और अपना ईसीएम भी प्रॉपर काम कर रहा है, इससे कंफर्म हो जाता है। ठीक है, तो अभी मैं इसका वायर निकाल लिया मैंने अभी और इसको अपन डायरेक्ट लगा के गाड़ी का एक बार मैं स्कैन करके दिखाता हूँ कि इसका ईएमएस इंजन ईसीएम रीड हो रहा है क्या। और थोड़ा वेट करेंगे तो मेरा ईवी के ऊपर भी बहुत सारा वीडियो आएगा, आपको दिखाऊंगा मैं ईवी के ऊपर भी। यहाँ पे देखूंगा पूरा ईवी है अंदर, पूरा ईवी है, इसके पीछे भी ईवी है। तो ये ईवी का भी काम हो रहा है, तो उसके ऊपर मेरा काम चालू है। जल्दी मैं उसका इसके ऊपर वो भी वीडियो आपको रिलीज़ करूँगा मैं। तो इग्निशन स्विच को ऑन करता हूँ एक बार। इग्निशन स्विच को मैंने ऑन किया है और इसको वापस एक बार मैं स्कैन करूँगा। टाटा डायग्नोस्टिक, और एक बार मैं ईएमएस ईएमएस को मैं रीड करता हूँ। अभी मैं स्टार्ट पे कर्सर लेके जाता हूँ, स्टार्ट दबाया, इन प्रोसेस। ये पहले रीड ही नहीं हो रहा था, तो यहाँ पे अभी रीड हो गया। पहला नो कम्युनिकेशन का आ रहा था, तो इसको एक बार मैं सबको फोल्ड को एरियस मारता हूँ
और आपको दिखाता हूँ। तो ऑलरेडी से मैं एक बार क्लियर कर रहा हूँ इसका। यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे कम्युनिकेशन चालू है। यहाँ पे देखेंगे तो DTCR क्लियर यहाँ पे लिख के आ रहा है। और यहाँ पे देखेंगे तो स्कैनिंग कंप्लीट लिखा है। तो एक बार इसको अपन सेल्फ मारते हैं। तो मैं सेम वैसा ही करूँगा। इसका ब्रेक पैडल को मैं दबाऊंगा क्योंकि ऑटोमेटिक है। ब्रेक पैडल को मैंने दबाया, पुश स्टार्ट है, तो अपन इसको प्रेस करेंगे बटन को, तो ये अपने हाफ सेल्फ में गाड़ी स्टार्ट हो गई। आपको मैं आगे से भी दिखाता हूँ और यहाँ पे भी दे सकते हैं। गाड़ी स्टार्ट है, कोई चेक लाइट वगैरह शो नहीं हो रहा है। तो ये इंजन अपना स्टार्ट है। और ये फॉल्टी रिले की वजह से ये प्रॉब्लम आया था कि अपना ये ECM के साथ कम्युनिकेशन नहीं कर रहा था, साथ में ये गाड़ी सेल्फ नहीं ले रही थी। ये स्टार्टिंग का प्रॉब्लम अपना सॉल्व हो गया। उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला रहेगा। वीडियो अच्छा लगा रहेगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दो। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।